नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है स्पर्श उपचार के हमारे YouTube चैनल में। सर्दी का मौसम है, सबको कफ बलगम मतलब बहुत ज्यादा एक कह लीजिए चेस्ट पे कंजेशन वगैरह हो रही है। तो होम्योपैथिक की ये बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है, डॉक्टर रेकवेट की है R9 ड्रॉप्स। ये R9 ड्रॉप्स है, दिन में 3 बार 10 बूंदे पानी में डाल के, हल्का जो है कोसा पानी होना चाहिए, उसमें डाल के आपको 10 ड्रॉप्स लेनी है। दिन में 3 बार लेनी है, 10-10 ड्रॉप्स करके। आपकी जो कफ की समस्या है, बहुत ज्यादा कफ आपको महसूस हो रहा है, कंजेशन महसूस हो रहा है, उसमें आपको बहुत ज्यादा रिलीफ मिलेगा। ये सर्दियों के लिए रामबाण दवाई है। नमस्कार।